हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका मेरे इस न्यू वीडियो में और आपके अपने चैनल वीएस आयुर्वेदा में। तो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा एक ऐसी दवाई की जिसके खाने से जो है आपके शरीर में जमा हुआ कफ पूरी तरीके से निकल जाएगा। आपके जो फेफड़े हैं बिल्कुल पूरी तरीके से क्लीन हो जाएंगे। चाहे आपकी खांसी कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, कितनी भी जो है जिसको काली खांसी बोलते हैं दोस्तों, किसी भी टाइप की खांसी हो, आपकी खांसी जो है जड़मूल नष्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, मैं आपको एक योग बता रहा हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त योग है। इसको आप प्रयोग करके जो है आप अपनी खांसी को, गले की खराबी को जो है ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, वो योग क्या है? तो दोस्तों, त्रिकुटा। त्रिकुटा दोस्तों, त्रिकुटा किसे कहा जाता है? दोस्तों, त्रिकुटा होता है सोंठ, पीपल और काली मिर्च। सोंठ, पीपल और काली मिर्च। तो दोस्तों, इन तीनों औषधियों को दोस्तों समान मात्रा में ले ले। मान लीजिए आपने सोंठ को जो है दोस्तों 50 ग्राम मात्रा में लिया है, 50 ग्राम आप काली मिर्च ले ले और 50 ग्राम आप जो है पीपल ले ले। इनको कूट करके जो है महीन पाउडर बना ले, बिल्कुल बारीक पाउडर बना ले। तो दोस्तों, ये आपका त्रिकुटा बन करके तैयार हो जाता है। ये त्रिकुटा नाम से दोस्तों पंसारियों के पास भी ये पाउडर अवेलेबल है, तो आप पंसारी से भी ला सकते हैं। अगर आपको और ज़्यादा शुद्ध चाहिए तो आप अपने घर पे बना सकते हैं। ये तीनों औषधियाँ साबुत ला करके उनको कूट पीस करके, ध्यान रहे आप इनको पीसते समय मिक्सी का प्रयोग ना करें, क्योंकि मिक्सी में जब हम ग्राइंड करते हैं किसी चीज़ को तो एक ज़्यादा हीट जनरेट करता है वो, जिसकी वजह से उसके औषधीय गुणों में दोस्तों कमी आ जाती है। तो दोस्तों, आप कूट पीस करके, छान करके ये त्रिकुटा पाउडर बना लें। और इस त्रिकुटा पाउडर में दोस्तों आप जो है शहद हो, देसी शहद हो, जैसे कि हमारे जो है कहीं पर भी लग जाता है, पलाटों में, कहीं पर भी जो है झाड़ियों में लगा हुआ मिलता है, वो शहद हो। अक्सर ये जो डिब्बे में मार्केट में जो हनी आ रहे हैं, ये सही हनी नहीं है, क्योंकि लोग जो है चाशनी का इस्तेमाल करने लगे हैं। मधुमक्खी पालने वाले जो लोग हैं, बहुत सारे केमिकल वगैरह यूज करने लगे हैं मधुमक्खियों को आकर्षित करने के लिए। जब फ्लावर्स नहीं होते हैं तो दोस्तों उनको मात्र चीनी की चाशनी देते हैं उसमें। तो दोस्तों, उस शहद पे भरोसा ना दिखाएं। मैं मानता हूं जो हमारे देहात में जो शहद होता है, ग्रामीण इलाके में जो शहद होता है, नीम का मिल जाए अति उत्तम है। नीम के शहद की तो भाई होड़ ही नहीं होगी। और अगर आपको वैसा भी मिल जाए कहीं कीकर के पेड़ पे लगा हुआ, कहीं झाड़ियों में लगा हुआ, उसकी तो बस कहना ही क्या है, वो शहद ले ले। और दोस्तों, ये त्रिकुटा पाउडर आप चुटकी भर 1 ग्राम की मात्रा 1 ग्राम की मात्रा 1 ग्राम की मात्रा दोस्तों 1 से 1.5 चम्मच शहद में मिला करके, 1 ग्राम की मात्रा 1 चम्मच शहद में मिलाकर आप दोस्तों इसको जो है 3 टाइम प्रयोग करें। खाना खाने के बाद आप इसको जो है चाट ले। ऐसे शहद को डाल करके 1 ग्राम जो है त्रिकुटा पाउडर उसमें डाल करके अच्छी तरीके से मिला करके ये आंवले जैसा बन जाएगा, उसको चाट ले। और इसके चाटने के बाद दोस्तों कम से कम 1.5 घंटे तक आपने ना ही पानी पीना है, ना ही दूध का सेवन करना है। आप दोस्तों इसका सेवन करें, मात्र ऐसा ही आप दोपहर को करें और ऐसा ही शाम को करें। आपको दोस्तों कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हुई, कितना भी पुराना कफ क्यों ना जमा हुआ हो आपके फेफड़ों में, सब पूरी तरीके से जो है बाहर निकल आएगा। तो दोस्तों, आप ध्यान रहे, आपको जब भी आप इसका प्रयोग करें तो जो परहेज मैं बताता हूँ पहले से ही, खटाई, लस्सी, दही और दोस्तों दूध और घी, खांसी हो तब आपने बिल्कुल भी नहीं लेना है। और दोस्तों, जितना हो सके सात्विक भोजन आप ट्राई करें, दारू ना पिए, मांस इत्यादि का सेवन ना करें। तो दोस्तों, आप देखेंगे आपकी जो खांसी है, मात्र मैं ज़्यादा तो नहीं बोलता, 3 दिन, मात्र 3 दिन भी बहुत हैं,
जो है आपको बहुत ज़्यादा आराम लगेगा, आप बिल्कुल ठीक भी हो जाओगे दोस्तों। ये बहुत ही कारगर योग है। अगर किसी को बहुत पुरानी खांसी है, काश है, श्वास जैसी समस्या है, तो दोस्तों उसमें बहुत अच्छा काम करता है ये तिरकुटा को शहद में मिला करके आप चाटिए, आप देखेंगे आपकी खांसी ऐसे छूमंतर हो जाएगी, आपका जो गला बैठा हुआ बिल्कुल गायब हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप इसमें आप जो अपनी आवाज़ को और थोड़ा मधुर करना चाहते हैं, तो आप तिरकुटा के साथ आप दोस्तों 50 ग्राम मुलैठी और मिला लें। इसमें मुलैठी और मिलाने से इसकी पावर और दुगनी हो जाती है। अगर आपने मुलैठी और मिला ले इसमें दोस्तों, मुलैठी और मिलाने के बाद दोस्तों आप इस पाउडर को आप लीजिए 3 टाइम, आप देखेंगे आपका जो स्वर भंग है पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों मिलता हूं मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने फैमिली मेंबर के पास।